और सिकें शार्क की हड्डियां नहीं होती, उनकी हड्डियां कार्टिलेज से बनी होती हैं। 2. हिप्पोपोटेमस का शरीर इतना भारी होता है कि यह घंटों पानी में रह सकता है, लेकिन यह डूबता नहीं। 3. घोड़े की आंखें पूरी तरह से साइड से होती हैं, जिससे उसे चारों दिशा में देखना आसान होता है। 4. उल्लू की आंखें आगे की बजाय घुमा सकती हैं, लेकिन यह अपनी आंखों को मोड़ नहीं सकता। 5. चींटी अपने वजन से 50 गुना ज्यादा वजन उठा सकती है,